साथियों, बहुत सारे लोगों को ठंड की वजह से या एलर्जी की वजह से सुबह के टाइम नाक से पानी आने लगता है और छींक आने लगती है। तो ऐसे सभी साथियों से कहूँगी कि जब भी उनके उठने का टाइम हो तो उससे पहले 10 मिनट बाईं करवट लेटें, उसके बाद उठें और अपने डेली रूटीन को फॉलो करें। इससे आपकी एलर्जी, छींक और ये रनिंग नोज की जो समस्या है वो हमेशा के लिए कुछ ही दिनों में ठीक हो जाएगी। इस तरह की जानकारियों के लिए आप महर्षि हेल्थ केयर चैनल से जुड़े रहिए और चैनल पर विजिट करिए। प्लीज़ शेयर और सब्सक्राइब भी करिए। नमस्कार।